بجے تشر خبر نامہ ہس بہ ساحل امین تہندس خدمت من حاضر تو پیش خبرن ہند تفصیل پندہ اگست تقریب خوش اسلوبی سان انجام واتن حوالے یت انتظامیہ طرف مکمل انتظام کرنے آمت تت شہر سری نگرس من گھنٹہ گھر ٹی آر سی تو دم سرکاری عمارت اک نو منظر پیش کران یل زن شہر سری نگر کن دمن علاقن من انتظامیہ طرف پندہ اگست مناونس حوالے کئی عمارتن پہ زول کرنے آمت یت زن پور دنیا من باور کرنے یہ زوادی کشیر ہند حالات پر امن یم تاز ترین تصویر یم زن تہندس سکرینس پہ شہر سری نگر کے لال چوک علاقہ تو گھنٹہ گھر تو ٹی آر سی یت یم منظر ونکن وچن تو یت پگہ پندہ اگست ساروی کھت بڑ تقریب بخشی سٹیڈیم سری نگرس من منعقد سپد تت ونکن نم تصویر سکرینس پہ براہ راست لال چوک کہ گھنٹہ گھر تو ٹی آر سی یت زول کرنے آمت تو پور پہ اک نو منظر یہ پیش کران یل زن فلائی اوور جہانگیر چوکس نزدیک نم تصویر تو وچان ٹی آر سی چی تصویر چھو وچان تات ست ست لال چوک گھنٹہ گھر چی تصویر تی یت اک نو منظر ونکن وچن یوان پندہ اگست تقریب برو شہر سری نگرس من نم نئی منظر تو ات پہ مزید تفصیلات فراہم کرنے باپت گھنٹہ گھر پہ اس ونکن سن ساتھی عمران نائکو عمران کیا تازہ ترین صورت حال ونکن لال چوک تو لال چوک اند پک تو خاص کر گھنٹہ گھرچ تصویر کیا ونکن ونان بالکل ساحل بس ونکس سری نگر کس گھنٹہ گھرس بروٹ کن چونکہ یا گھنٹہ گھرس یا لال چوک ہارٹ آف ہسٹری ونان پندہ اگست ات پہ ساری زنان یوم آزادی ات حوالہ سری نگر کس بخشی اسٹیڈیم من سارو کھت بڑ تقریب منعقد کرنے یت من جموں کشمیر لیفٹنٹ گورنر منہوج سنہا بطور مہمان خصوصی کرنے امہ بروٹ پندہ اگست تقریب گھر سری نگر شہر منعقد لیکن ونکن شام وقت ونکس سری نگر کس گھنٹہ گھر برو کرنے سر کیمرا پرسن خیر دوست یم ہاون تھی ونکس براہ راست یت مناظر کہ سری نگر کس گھنٹہ گھر برو کر کس ماحول ونکس ونکن وچن یم تشمنی سائڈ چاہے رائٹ سائڈ یا لیفٹ سائڈ دکان تم سجا آمت گھنٹہ گھر سجا آمت یم بجلی پول تمہن لائٹ کرنا آمت روشن روشن شم آمت کر ترنگا تقریب گھر سر سر سکیورٹی ہند تھی وچو تھی جموں کشمیر پولیس سی آر پی ایف تو بی ایس ایف اہلکار ونکس تعینات کل ملا کے اگر وچو ام تقریب برو یعنی پندہ اگست ساروی کھت بڑ تقریب پگہ سری نگر شہر من سپدی ات حوال تہ کال پہ تمام تیاری کرنے آمت نہ صرف سکیورٹی لحاظ بلکہ اگر اوور آل وچو کہ شہر سے آمت سجانے جس پہ وچان ونکس براہ راست کہ شہر خاص کر گھنٹہ گھر تصویر وچان ویڈیوز من کہ شہر کت سجا آمت گھنٹہ گھر کت آمت سجا اور ایون کہ لکن ہند موومنٹ وچو تھی دکان بالکل ونکس یل سکیورٹی سخت تعداد کرنا آمت اور سر سر چھ ٹورسٹ تم ونکس نظر مقصد لوگ تم تھی نظر اور ساتھ ساتھ دیوار تم آمت ونکس الگ الگ روشنی کرنا دیوار آمت روشنی سے آمت تم دیوار سجا بجلی پول سے آمت سجا دکان آمت ضرور کر جس پہ تم تصویر میں وچان شہر مختلف جائن پہ ضرور کرنا آمت یہ صرف گھنٹہ گھر سے یہ کہ بلکہ سری نگر شہر کے گھنٹہ گھر نبر کن اگر نیرو مختلف ایریا اس پہ ضرور سے وچان کرنے آمت پندہ اگست کے حوالہ چاہے وہ سول سیکریٹریٹ چاہے سہ جہانگیر چوک سے چاہے سہ سی آر سی چاہے زیرو برج سے یا شہر باقی علاقہ سے چاہے سول لائن سے یا ڈاؤن ٹاؤن علاقہ سے تصویر تو بالکل مختلف چونکہ ایک طرف سیکورٹی ہند سخت انتظامات سی سی ٹی وی کیمرا آمت انسٹال کرنے ہر موومنٹ اس عام لکن ہن تات پہ سرویلنس تات پہ نگرانی تات پہ نظر دویم چھ بجلی پول تام آمت سجا دیوار آمت سجا دکان آمت سجا یعنی کہ تم آمت ڈیکوریٹ کرنا زول آمت کرنا تاکہ کل ملا کے کت یہ کہ پگہ پندہ اگست ساروی کھت بڑ تقریب اخ یہ تقریب گھر پر امن طریقے سے امی انعقاد پر امن طریقے سے اختتام اور ست ست امہ تقریب برو آمت شہرس من
आकिब अगर कत करो इंतजामिया तरफ वन पथ कुन अख माहौल पंदह अगस्त किस मौकस पे वह चौदह अगस्त शाम सह माहौल चेंज सपुदमुत नो अख माहौल अमन तो अत सटागर अगर कत करो पत्मे वरी वह पंदह अगस्त किस शाम सपज बड़ तकरीब शतवु जनवरी किस मौकस पे शाम पत यम फिर तुथ कह प्रोग्राम कुछ सियासी जमात या इंतजामिया तौर घंटाघर नश कह प्रोग्राम कर शाम पत पंदह अगस्त पूरे मुल्क सम्मू कश्मीर मज बड़ जोशो खरोश सा मनान तो श्रीनगर मैारी सारे खुद जबरदस्त आम कर सारे खुद बड़ तकरीब श्रीनगर के बख्शी स्टेडियम मज तव पू शहर जोल कर तो महल आव पू शहर सजा हर एक चाहे लाल चौक कह करो टी आर सी कह करो या बख्श स्टेडियम इर्द गिर्द कह करो तो कोलन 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 सबरदस्त डेकोरेशन कर पंदह अगस्त पांच वरी ब्रोट अगर कत करो यहां इंटरनेट रिस्ट्रिक्शन बंद मार्केट रटन पंदह अगस्त तकरीब पार्टिसपेट करने खुद मगर डिवकॉम कश्मीर वो गोडी कहविटेशन बिल्कुल आकिब आकिब तशो बे एक फिर मगर गोड़ गो इमरान नश तिकाज इमरान लाल चौक के घंटा घर पे सत मौजूद इमरान युद्वे कत कर हालात तो इंतजामिया तरफ उस पथ कुन वन पतमें कैचन वर्यन मजा सूरत हाल तब्दील सपजम ये मौकस पे ये लूकन मज खोफ मगर आज लूक फ्रीली लाल चौकस अंदर चीर त नचान वनक ताज तरीन तस्वीर तह नश वह कि लूक बिल्कुल आराम सान नचान मगर अत सतवु जनवरी किस मौकस पे वह या पंदह अगस्त किस मौकस पे शाम पत सपज घंटाघर नश सियासी तो समाजी तौर बज बज तकरीब क्या यम फिर तुथ कह प्रोग्रामा पगह शाम पत घंटाघर पे तकरीब सपदन साहिल चूंकि तकरीबन जिक्र करान मुख्तलिफ तंजीमों तरफ सपदान पंदह अगस्त या शतवु जनवरी किस मौकस पे चूंकि अच्छा तम ऑफिशियली स्टेटमेंट इशू कर बल्कि पंदह अगस्त युति तकरीब लगभग से ढाई बज सपदान इखताम पजी तो तम पता अत हवाल पता लगान लेकिन युत अश रिपोर्ट कि पगह आ बजे पथ कुन यानि आफ्टरनूनस मन अलग अलग तंजीमों तरफ ये तकरीबा अत मियासी जमात सुन वन आम कि रिपोर्ट कि बीजेपी मा कर अख लक तकरीब ये घंटा घर ब्रोट कर तहम के एन जी ओ त्रे हथ सत्त के एब्रोगेशन पत बड़ एक्टिव गई यम त्रे हथ सत्त ब्रोट शायद नजर इन कि तहद तरफ गसन के तकरीबात पत्मों कहो वो मज वो चाहे पंदह अगस्त पे या शतवु जनवरी पे तम रिपोर्ट कि तम कर इतने पे सी आर पी एफ के तरफ जम्मू कश्मीर पुलिस तरफ आज तो याद पे फिर आई शतवु जनवरी किस मौके पर चीर अख तकरीब मुनद कर मे बी पगह मा कर तम हालांकि ऑफिशियली तमो ये स्टेटमेंट इशू कर्मुत कह इनविटेशन तमो दुत कह अलबत् एक्सपेक्टेशन यह तिंद तरफ आख लक तकरीब या बीजेपी के तरफ आख लक तकरीब या कह एन जी ओज तम पे तरफ तिंद तरफ तकरीब लेकिन एज सच कह इनविटेशन अप्त मूलमुत कह वो मौसूल सप्तमुत कह दबो ये कि ना सुबह गए तकरीब कुल मिला के अगर वो पंदह अगस्त की तकरीब हवाल इंतजामिया चाहे सो पुलिस इंतजामिया चाहे सिविल एडमिनिस्ट्रेशन तम बड़ मुतारिक चूंकि एक साइड जमिक हालात ब्रोट कह रिसेंट अनंत नाग अंदर एनकाउंटर गो स्रोट कह तम दोनव चीज मद्देनजर थे सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू सत बख्शी स्टेडियम सिक्योरिटी सख्त इंतजाम कर सी सी टी वी कैमराज मे वो न सिर्फ बख्शी स्टेडियम ब्रोट कह इंस्टॉल कर बल्कि श्रीनगर मे हसास इलाक तम इंस्टॉल कर खड़ा घंटा घर मे ये अलव थ्री टायर सिक्योरिटी सिस्टम श्रीनगर मे एस्टैब्लिश कर आमुत ताकि पंदह अगस्त तकरीब यह गुर अमन तरीक अमुक इख्ताम कुन कस्म खलल कह रकाव डिस्टर्बेंस अत मे इसलिए पुलिस तो बाकी सिक्योरिटी एजेंसी तम बड़ मुतहरिक इंतजामिया सिविल इंतजामिया के तरफ गगह ये लाल चौकस अंदर इस प्रेस कॉलोनी ब्रोट कह बलिदान स्तंभ आमुत लास्ट इयर यानी जून मजन सा
होम मिनिस्टर सिंह तरफ तेरी संगीत बुनियाद तरह सुत के स्पका ओपनर तत्या से बड़ बात तकरीब पुलिस सिविल इंतजाम एक आला अफसर आम शिरकत कर और सच से श्रीनगर के मुख्तलि यम डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर म्यूजियम अलग अलग महकम सुचाय फायर एंड एमरजेंसी डिपार्टमेंट श्रीनगर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन डिप्टी कमिश्नर ड्यूकॉम ऑफिस एम अलाव लालदेद हस्पताल या बाकी के इदार गवर्नमेंट तथ अंदर आम इन्विटेशन शाम शाम सब तुम मौसूल ये पगह सुबह तकरीब आचम कुछ बिल्कुल इमरान तुहन से सठा शुक्रिया ताज़ तरीन तफसीलत फराहम करने बापत टी आर सी श्रीनगर पे आकिब डार बराह रास्त मौजूद आकिब यदि कहान शहर श्रीनगर तो इमरान उस लाल चौक पे वनान घंटा घर अूल आमुत कर अत अंद पक दुकान या सरकारी इमारत या कह इमारत तिमन जूल कर आमुत मगर टी आर सी तस्वीर क्या है वनान तो कम तरीक मंजर से टी आर सी वनक पेश कर पान अंदाज लगे आमुत शहर सजा चाहे लाल चौक कत करो या टी आर सी कत करो या बक्स स्टेडियम नबरम कत करो तो हर अक जाए जोन आमुत कर यह शहर जबरदस्त खूबसूरत आमुत हमो लाइटों सब कर वनो बहुत अत पंद अगस्त किस मौक पे सब तक तकरीब श्रीनगर किस बक्स स्टेडियम मं तो बक्स स्टेडियम बिल्कुल बस स्टेडियम कुन सारी बड़ी तकरीब पगह तकरीब सगह जम्मू कश्मीर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा साहब यम तत सलामी दिन तो तमें डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर मज तकरीब मगर जम्मू कश्मीर पुलिस लगभग बचे वन साढ़े नौ तो साढ़े नए बज जम्मू कश्मीर पुलिस जवान सी आर पी एफ की तैनात तो यह नाकाम लगान तो तलाशी चाहे पैदल पकन वो डॉक्यूमेंट चेक कर पैदल पकन वाले सब गाड़ी वाल स्कूटी वाल तिंद डॉक्यूमेंट्स चेक कर तमें तुम्हें दिवान ब्रोह की इजाजत दिन तो पूर तैयारी से श्रीनगर सी बाकी श्रीनगर डेकोरेशन सैयारी मुकम्मल पंदा अगस्त या शतवु जनवरी बच फंक्शन शटडाउन बिल्कुल आकिब तुहन से सठा शुक्रिया तफसीलत फराहम करने बापत ये पगह
درس ملک سان جموں کشمیر مز تہ 15 اگست تقریب مناونے یی تہ ساروی کھت بڑ تقریب بخشی سٹیڈیم سری نگرس مز منعقد سپد تتہ گھنٹہ گھر لال چوک ٹی آر سی تہ دومین علاقن مز کالہ پیٹھے اک نو ماحول وچن آمت یم تصویر اس ونس تہ تام واتنان یم تم تصویر یم زن شہر سری نگر پیش کران ناظرین کشمیر خبر نام جاری یت نمو اک تجارتی وقف کس لال چوک علاقس مز بلیدان ستم تعمیر کرنے سوال کم جاری اس تچ کم مکمل کرنے آمت یل زن ایس ایم سی کمشنرن امی حوالہ کات کران وون زی یہ ستم چھ مکمل کرنے آمت 15 اگست کس موقع پہ یہ لوکن ہند ناؤ وقف کرنے یل زن تمو وون زی مقرر وقت پہ مکمل کرنے باپت چھ دوہ رات ات پہ کم کرنے آمت تو یہ وجہ چھ زی پگہ یی باضابطہ پاٹ امیک افتتاح کرنے आप देख सकते हैं कि हमारा ये जो बलिदान स्तंभ है बन के तैयार है लगभग 5 करोड़ की लागत से ये बना है और इसमें जो मेन हमारा जो था जो स्तंभ का वर्क था और जो बाकी वर्क था आर्किटेक्चरल वर्क था वो सारा का सारा कंप्लीट है और बड़ा ही खूबसूरत ये निकल के सामने आया है और कल जो है इसमें सेरेमनी वो होने जा रही है जिसमें जो हमारे मार्टियर्स हैं जो शहीद हैं जिन्होंने देश की राह में अपनी जान कुर्बान की है उनको श्रद्धांजलि यहाँ पर दी जाएगी तो मेरी आपके माध्यम से सब लोगों से गुजारिश है कि आप लोग भी आएँ और इस इमोशन को फील करें कि ये उनके लिए बना है जिन लोगों ने अपनी जान कुर्बान की है देश की देश के लिए तो वो चीज़ ज़रूर आप आके यहाँ पे फील करें और पूरे फैमिली के साथ आएँ कल से ये ओपन रहेगा पब्लिक के लिए तो बड़ी अचीवमेंट है हमारा 5 करोड़ का ये प्रोजेक्ट था और इसमें ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड इसलिए था क्योंकि ये ट्रेडिशनल इसमें वर्क है ट्रेडिशनल इसमें जो महाराजी ब्रिक वर्क होता है वो किया गया है और उस महाराजी ब्रिक वर्क में वो स्तंभ का डिज़ाइन लाना और वो सारा कुछ करना तो वो हमारे जो श्रीनगर के लोकल जो वर्क्समैन है वही कर सकते थे और उन लोगों ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये यहाँ पे किया है और उसके बाद इसमें मॉडर्न ड्रेनेज और कंड्यूटिंग और इलेक्ट्रिकल वायरिंग जो अंडरग्राउंड की गई है वो सब भी किया गया है तो एक बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट निकल के सामने आया है बहुत ही खूबसूरत है बहुत ही इंपॉर्टेंट और प्रेस्टीजियस प्रोजेक्ट रहने वाला है स्मार्ट सिटी के लिए भी और श्रीनगर शहर के लिए भी और अब ये कम्प्लीट है और आप सब लोग इसमें आके यहाँ पर इसको देख भी सकते हैं और वो इमोशन मच फॉर यू वैल्यूबल टाइम डॉक्टर उवैस बात कर रहे थे बलिदान स्टाफ जो कल ओपन हो रहा है 15 अगस्त की तकरीब आपके हवाले से यहाँ पे भी कल तकरीब होगी जिसके लिए लोगों को इनविटेशन दी गई है कैमरा पर्सन मोहम्मद शफी के साथ लाल चौक श्रीनगर से मैं इमरान नायक गुलिस्तान की ज़िले तरकियती कमिश्नर उधमपुर पन्नस अकिस खास पैगाम मे ज़िले कल लूकन मुबारकबाद पेश करान वोनम तम गजी हूँ त्यौहार मनान सफाई हूँ तास ख्याल थवन युद्ध जन पुन अंद पुख साफ थानी सपद मैं सलोनी राय डी सी उधमपुर वासियों को स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ आज के दिन और साल के हर एक दिन में हम राष्ट्रीय एकता और सद्भावना की भावना को अपने अंदर इंग्रेन रखें और जो हमने 15 दिनों में स्वच्छता पखवाड़ा और एक पेड़ माँ के नाम और एक पेड़ शहीदों के नाम कैंपेन चलाया उसमें सभी लोगों से अपील है कि इस कैंपेन को वो अपनी जिंदगी के हर एक दिन में चलाएं और कहीं पे भी कूड़ा कचरा ना फैलाएं और जो एफॉरेस्टेशन की एक ड्राइव हमने चलाई है उसको वो लोग नर्चर करें ताकि हम अपनी देश की प्रगति के लिए अपने आसपास के इलाके की साफ सफाई के लिए हम एक जिम्मेदार नागरिक बने और अपनी एनवायरमेंटल कंजर्वेशन और अपनी नेशनल प्रॉस्पेरिटी की तरफ अपना छोटा सा कॉन्ट्रीब्यूशन दें 15 अगस्त तकरीब खुश असल भी सान अंजाम वातनान सवाल ये शहर श्रीनगर मज इंतजामिया तरफ मुकम्मल इंतजाम करने से आमित तत एस एस पी ट्रैफिक सिटियन अमे हवाल कत कर वोनमुत ये बख्शी स्टेडियम मज बड़ तकरीब मुनद सपदन वाजिन तत शहर श्रीनगर मज अमे हवाल माकूल पार्किंग हूं इंतजाम करना आमुत युद्ध जन आम गाड़ियन हिंदिस इनस गस्नस मज कुनी किस्म खलल पद सपद वादी कश्मीर में योम जमहूरिया की सबसे बड़ी तकरीब श्रीनगर के बख्शी स्टेडियम में होगी जहां पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा परचम लहराएंगे इस सिलसिले में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं लेकिन ट्रैफिक के हवाले से कल के दिन के हवाले से क्या कुछ इकदाम किए गए हमारे साथ है एसएसपी ट्रैफिक सिटी श्रीनगर मुजफ्फर अहमद शाह साहब शाह साहब शुक्रिया आपके वक्त का पहले ही बताएं कल 15 अगस्त की तकरीब है इस सिलसिले में क्या कुछ ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से श्रीनगर शहर में इकदाम उठाए गए हैं देखें 15 अगस्त का जो कल मेन फंक्शन बख्शी स्टेडियम में होगा तो इसमें आपने भी सुना होगा कि ओपन इनविटेशन जो हमारे डॉकॉम साहब ने दी है तो इसमें कोई भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है
एक तो वो है, दूसरा है कि इसमें जो पार्टिसिपेंट्स हैं, जो इनवाइट जिनको मिला है, उनके लिए स्पेसिफिक और ना डिजिग्नेटेड रूट्स हैं, बी इट फ्रॉम राजबाग से कोई आएगा या रामबाग वाली साइड से आएगा या वह जहांगीर चौक जिसने भी आना है, तो डिजिग्नेटेड पार्किंग्स हैं हमारी जो ऑलरेडी डिजिग्नेटेड हुई हैं, क्लस्टर यूनिवर्सिटी है वहाँ पर, या फॉर दैट मैटर फैक्ट वहाँ पर चिल्ड्रंस पार्क है, गिंडन पार्क प्लस जो ऑफिशियल्स के लिए डिजिग्नेटेड पार्किंग वहाँ पे इंडोर स्टेडियम हो गया, एयरकॉन का गेस्ट हाउस है, तो स्पेसिफिक जो है पार्किंग्स ऑलरेडी ईयरमार्क की गई हैं वहाँ पे, ऑलरेडी डिप्लॉयमेंट्स हैव बीन इशू, डिप्लॉयमेंट्स कल भी वहाँ पे रहेंगी, तो कोशिश हमारी रहेगी कि कल जो भी पार्टिसिपेट करने आएगा इसमें तो उसकी जो है हैसल फ्री मोमेंट टूवर्ड्स बख्शी स्टेडियम हो, एक तो वो है। दूसरा ये है कि ओवरऑल सिटी में हम फैसिलिटेट करेंगे आम एक आदमी को जिसने भी जहाँ से जाना है जिधर भी जाना है, तो उसके लिए भी ना स्पेसिफिक और स्पेशल डिप्लॉय। पीडीपी लीडर पीरजादा महराजुद्दीन आज त्रालस मे प्रेस कॉन्फ्रेंस मे सज कर्म दौरान तमो वो जोदवे तम पीडीपी पार्टी सबस्त ताहम तम पार्टी निश अलहद सपदम तमो वो अम बावजूद रोजन तम अलाक मे सियासी खदमात अंजाम दिवान। ब्रीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए कि मैं आई वाज एसोसिएटेड विद पीडीपी, आई जॉइन पीडीपी इन फरवरी 2024, तो आई स्टार्टेड वर्किंग विद पीडीपी विद खुद फरवर अच्छे एंथुसिएज्म से, बड़े लगन के साथ, बगैर होश में शिकन आने के बगैर हर महाज पर मैंने फ्रंट लाइन पर काम किया, फ्रंट फुट पर काम किया, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे लगा कि शायद स्पेस नहीं है, स्पेस नहीं मिल रही है जिस स्पेस के मैं तलाश में था, मुझे एक प्लेटफार्म की ज़रूरत थी, मुझे एक बड़े सपने थे, बड़े ख्वाब थे कि मैं त्राल के लिए कुछ बड़ा काम करके जाऊंगा, मैं तार को टाल पॉलिटिक्स नहीं करूंगा, ट्रांसफर पॉलिटिक्स नहीं करूंगा, कुछ बड़ा करके जाऊंगा बियॉन्ड त्राल कॉन्स्टिट्यूंसी एज वेल, लेकिन वो ऐसा देखने को नहीं मिला। तो साथ साथ मुझे ये भी रियलाइजेशन हो गई कि कुछ पर्दादारी है, किसी चीज़ की पर्दादारी है जिस वजह से मुझे दूरी ज़्यादा ज़्यादा दिख रही है। तो अब त्राल में ऐसा ऐसा ऑन वेरियस सोशल मीडिया साइट्स पर ये डिस्कोर्स चलता रहा, पीडीपी मैंडेट ऑन सेल, पीडीपी मैंडेट ऑन सेल, छा काहन बोला, फाइनल बोली, फाइनल फाइनल डील, हमारी तस्लील होती रही है, एक दिन एक पैनल आती है, दूसरे दिन दूसरे पैनल आती है मीडिया पर, लोग वी बिकेम अ लॉफिंग स्टॉक इन द कॉन्स्टिट्यूंसी। मुझे अपने आप में लगा कि दिस अ ह्यूमिलेशन, आई कैन नॉट बियर विद सच काइंड ऑफ ह्यूमिलेशन, आई थॉट दैट आई शुड वोट विद क्विट एंड सीवियर माई रिलेशन विद द पीडीपी, आई कैन वर्क आउट इंडिपेंडेंटली। आई मेरा एक ख्वाब है, मेरा एक सपना है कि त्राल के लिए मैं टूरिज्म के रास्ते खोलूँ, मैं बड़ी जांफिशारी के साथ। तो नाजरीन इत वोशर खबरनामा दी इजाज़त, खुदा सवाल है।